इस वीडियो के बारे में मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, पहले आप इस वीडियो को देखें। दिख गया आपको? ये भैया तहसील पे अपनी 24/7 अम्बेडकर चौक। शॉर्ट मार या टॉर्च मार मार ढंग से ना आ रही है। शॉर्ट मार दे पूरा मार दे 3x मार दे। इस वीडियो के बारे में मैं अब ज्यादा गलत नहीं कह सकता, क्योंकि इतने सारे लोगों ने अपने आंखों से देखा कि रात को पानी के टैंक पे कोई लेडीज कैसे चढ़ सकती है।